अस्सलामुअलैकुम। सो हे यू गाइस, वेलकम बैक टू अदर वीडियो। और आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं बेन 10 अल्टीमेट एलियन कॉस्मिक डिस्ट्रक्शन। गाइस इसकी वीडियो इसलिए नहीं आई थी, अगर आप सोच रहे हैं कि इसकी वीडियो क्यों नहीं आई ही, क्योंकि मैंने ना इसकी रिकॉर्डिंग करके रखी थी, बट वो मुझसे डिलीट हो गई गलती से। मैं बेवकूफ़ हूँ बहुत बड़ा है। अभी मुझे दोबारा से रिकॉर्डिंग करनी पड़ेगी, तो लेट्स स्टार्ट। ओके, गेम स्टार्ट हो रहा है अभी। देन अरे गलत प्रोफाइल खोल ली, सॉरी। बैक कह जाते हैं, ओके। लेवल सेलेक्ट पे जाना है, क्योंकि मैंने इसकी रिकॉर्डिंग करके वाला लेवल ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया था, बट यू नो डिलीट हो गई। ये किसकी है? अच्छा, ये है वो, ठीक है। Earthlings may have actually had a chance at discovering life on that planet since it was so close to their solar system. Oh well, too late now. कैसे हंस रहा है साइफन? Those primitive bacteria's lives lost matter not to me. Their world was merely in my way. Of course, Master. At least Pluto will pose no such concern for you. That planet has long since been destroyed. हाँ, वो planet नहीं है It वे। was never really a planet. Some consider it was. But I do not! Just me, Master. You are well practiced as a toady, Siphon. Gangs thought so. Then why would you leave his side? I choose to serve only the most powerful. चल For बे, a while, मक्खन लगा रहा that was Vilgax. I considered Agrigor, but he preferred to work alone. And look where it got him. Now it is you, Master. Are you saying that you cannot be trusted to remain loyal? I should kill you now and be rid of you. A thousand बात उल्टा पड़ गई। if I avenge you, Master. Your wish is, of course, my command. I live to serve. You only live if I say you live. You need me. The robot extermination devices I left dormant on Earth during my time with Vilgax answer only to my commands. If you want them to find what you are looking for, you must allow me to live. I see how you have managed to survive your other masters for so long. Impressive. Now activate the Reds! गुस्सा आ गया। Guys? Unauthorized alien activity on a large scale is suddenly being detected at Devil's Tower in Wyoming. Is that the place I think it is? You cannot deviate from your purpose, Ben Tennyson. What is happening in this Wyoming will be of no consequence if the Earth is lost. People have been thinking they've had close encounters with UFOs there for years. Maybe because a piece of the POTUS Altieri has been there all this time, affecting the area. Possible. It does indeed warrant investigation. Go now, Ben Tennyson. I must attend to other matters. The safety of the Earth depends upon you. When doesn't it? Remember, if you ever need me, just click your heels together 3 times. Really? No, of course not. ये अज़मत भी ना हर वक्त मजाक करता रहता है। आई मीन नहीं करता, बट अभी पता नहीं हो गया। ओके, हमारा लेवल स्टार्ट होने वाला है गाइस। ओके, हैं रिकमेंडेड एलियंस, इन्हें ही मैं यूज़ करूँगा। ओके, आर्मर ड्रिलो मुझे बहुत पसंद है, मैं काफ़ी पसंद है मुझे एलियन। रेड ग्रांट, ओके ग्रांट। चलो भैया मारते हैं कि जो भी है, तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता।
ओके मारो मारो मारो, मन्नानी मन्नानी, मारो मारो, स्पेशल अटैक स्पेशल अटैक। नहीं नहीं मरने वालों मैं, योश स्पेशल अटैक के चक्कर में मर गया मैं। अभी ह्यूमंगस और से मारूंगा इन्हें। मारो मारो मारो, या boy does the thing man, मारो मारो मारो। मारो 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 मारो, एक भी बचना नहीं चाहिए। हु मार डाला सबको। ये कहाँ से आ गया भाई? भाई ब्रिज तोड़ गया मेरा, मैं कैसे जाऊंगा? इन्हीं ऐसी लोगों की वजह से हो रहा है ये। आजकल जो रोड पे गड्ढे हो रहे हैं ना, ये इन्हीं वजह से हो रहे हैं, ऐसे लोगों की वजह से। ये आते हैं रोड पे गड्ढे करके चले जाते हैं, कोई परवाह ही नहीं होती लोगों की। और मैंने इसकी बात नहीं सुनी। अच्छा यहाँ पे स्विंग करना है, ओके मुझे पता है, मैंने पहले खेला है ना, यू नो रिकॉर्डिंग मैंने पहले की थी बैठी ना। मैं कितना बड़ा अक्लमंद हूँ जो मुझसे मैंने रिकॉर्डिंग डिलीट कर दी। जाके मैंने रिकॉर्डिंग्स वाला पूरा फोल्डर ही खाली कर दिया, एंड अब दोबारा खेलना पड़ रहा है। अच्छा इस जो है माइन कार्ट को उस लिफ्ट पे ले जाकर रखना है। किस लिफ्ट पे? अच्छा इस लिफ्ट पे, ये गई इसके अंदर। चलो अब ह्यूमंगस शॉट से इसे जल्दी से भैया जी क्रैंक करते हैं। बूम बूम। तो यार क्या कर रहा हूँ मैं? चलो जोर लगा के है ये क्या ह्यूमंगस शॉट के साथ मतलब ह्यूमंगस शॉट के लिए तो ये चीज़ें छोटी मोटी नहीं चाहिए ना, मतलब कि उसको तो एक हाथ में आना चाहिए, ऊपर उठ जाना चाहिए। लेकिन नहीं, ह्यूमंगस शॉट को पता नहीं क्या बना दिया इन्होंने, उसे पूरा वो करना पड़ता है, जोर लगाना पड़ता है, तब भी आके ये ऊपर उठता है, वरना उठता भी नहीं है इससे। ह्यूमंगस शॉट को इतना वीक कर दिया इसके अंदर। यार चलो कोई बात नहीं, उठ तो जाता है ना कम से कम, वो भी ना उठे फिर। पता नहीं क्या बोल रहा है, कहाँ जाना है भाई? ऐसे इधर जाना है। रख दिया रख दिया। अच्छा अब इसके साथ इंटरेक्ट करते हैं। ओ भाई ये मंगा कितनी तेज चल गई है अभी, स्पीड से। ओके ओके तोड़ गई हमारे लिए, रास्ता खुल गया। अच्छा ये बात थी। सबसे ज़्यादा स्पाइडर मंकी चलता है, स्पाइडर मंकी में ट्रांसफॉर्म हो गए चलते हैं। स्पाइडर मंकी कैसे बोलता है? बड़ी पतली सी आवाज़ है इसकी। यहाँ सीधा ही चलते हैं, आगे नहीं जाते। चलो ये रही हमारी वो माइन कार्ड जिसे हमने नीचे फेंका है, या फिर दूसरी माइन कार्ड भी हो सकती है। अच्छा अब मैं समझ गया, वो हमने जाला मारा और फिर उसे अपने तरफ को खींच लिया। अच्छा जनाब ये बात है। अरे ये रास्ता बंद हो गया, यहाँ से मैं आया था। यार कॉलो मुझे वापस जाना होगा फिर। अब मेरे दोस्त छोड़कर यार मैं भी क्या बोलता रहता हूँ। अरे किसी ने कुछ नहीं देखा गाइस, ये किसी ने कुछ नहीं देखा, हमारा गेम वहीं से कंटिन्यू हुआ है। ये किसी ने कुछ नहीं देखा। चलो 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 मारो मारो मारो। तो भाई क्या हो गया? कुछ तो करना पड़ेगा। ओह मैं तो एनिमी ट्रांसफॉर्म हो गया था, ये तो आ गया। अब के मुझे नहीं था इसके अंदर ऐसे करना है। ओह मर गया मर गया। के मर गया काफ़ी टेक्निकल था बट मर गया।
कहीं मैंने फिर टेक्निकल भी बोला, ज़्यादा टेक्निकल नहीं था, बट हाँ बोल रही थी, कोई बात नहीं। और गाइस आप ये कमेंट में बता भी सकते हो आपको अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, या गेम भी बता सकते हो अगली गेम में कौन सी खेलूँ। ये मैं समझना कि एपिसोड में गेम ही ख़त्म हो जाएगा, नहीं, बट आप मुझे बता सकते हो कि अगली एपिसोड में मैं कौन सा गेम खेलूँ। और गाइस मुझे काउंटर भी मारना आ चुका है, मैंने लास्ट वीडियो में बताया है नहीं बताया, एक तो इतने टाइम बाद वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, सारी चीज़ें ही भूल गया मैं, वो इसलिए गलत प्रोफाइल ऊपर करनी थी पहले मैंने। अच्छा तो मैं क्या कह रहा था गाइस, आप लोग मुझे बता सकते मैं अगली वीडियो कौन सी डालूँ, और मैं सब कुछ भूल चुका था, तो मुझे नहीं पता मैं अगली वीडियो में क्या बोल रहा हूँ, मुझे सब कुछ भूल चुका है इस गेम के बारे में। अभी आगे चलते हैं गाइस। ओके अभी थोड़ी देर में वीडियो खत्म हो जाएगी मेरी, वीडियो थोड़ी लंबी बन जाती है ना, तो एक बार तो इसलिए ना गाइस, तो बस भी गेम सेव कर लेते हैं। मैं हो जाऊँ वीडियो यहीं पर, चलो जल्दी से चलते हैं यहाँ पे। मारो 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 मैं तुमसे पैनिक हो गया, मैं भी क्या चीज़ है यार। Stand on the gear, then press and hold the circle button. See? Easy as pie. If the pie was an alien armadillo with a drill arm. अच्छा मैं समझ गया क्या करना है, अपना आर्म डाल के घुमा डालना है, ऐसे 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 ऐसे, तो हो गया हो गया गाइस, हो गया हो गया हो गया। अभी दरवाज़ा खुल जाएगा पता नहीं। ओके अभी जल्दी से आगे चलते हैं गाइस, यहाँ पे कुछ है तो नहीं तोड़ने के लिए, हेल्थ में थोड़ी कम है ना, देखा हेल्थ में थोड़ी कम है तो है ना, चाहिए था मुझे। आई थिंक मैंने सुना था वैसे इस लेवल में अल्टीमेट स्पाइडरमैन का यूज़ करने को मिलेगा। ओके कहाँ पे है ये, हाँ मुझे ह्यूमंगसा की स्ट्रेंथ के बारे में पता चल चुका है, पहले तो मैं ऐसे ही मजाक कर रहा था, बट अब सच में इसकी स्ट्रेंथ बहुत मतलब कि ये इन वाले विलन्स को आराम से मार देता है, तो अब तो मैं सारी इन वाले विलन्स को तो इसी से मारूंगा मैं। मारा क्यों मैं, ह्यूमंगोसॉर की बेइज्जती करोगे, अभी बताता हूँ एक एक करके मारूंगा, सबको मारूंगा। ये पड़ा ये भाई साहब क्या मज़ा आ रहा है इन्हें पेलने में, ये पड़ा लड़ जा बुट्ठियों मत दोबारा अभी अच्छा सामने जाना है, दरवाज़ा खुल गया। स्पाइडरमैन की तो तेज़ चलता है, इसलिए मैं हमेशा स्पाइडरमैन की ट्रांसफॉर्म हो जाता हूँ। अभी जल्दी से आगे चलते हैं। ये क्या हुआ, अरे भाई 6-6 कहाँ से आ गया, अरे अरे यार मैं मर गया, मैं पैनिक हो गया। हाँ अभी मुझे इससे ये भागना है, चेस सीन है ये, कि कोई चेज़ नहीं कर रहा बट ये बॉल्डर चेज़ कर रहा है, हमें बॉल्डर ही कहते हैं ना इसे। ओके चलो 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 चलो, रुक क्यों गया यार, भागो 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 भागो, मैं खड़ा हुआ तो था, क्या हो गया यार। चलो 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 चलो, कमॉन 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 कमॉन, चलो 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 चलो, कमॉन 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 कमॉन, यस यस तुम कर सकते हो, यस बैन तुम कर सकते हो। ओके पहले हो गया, अरे ये कौन है, मर जाऊंगा, नहीं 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 नहीं, अबे यार मैं रुक क्यों गया।
फाइनली हो गया गाइस। हो यार बहुत देर से ट्राई कर रहा था ये, अब जाके हुआ है फाइनली। इतनी देर बाद हो गया। ओके यहाँ पे ग्रैपल करना है। ओके फाइनली हो गया गाइस, हो गया। अभी क्या आने वाला है? अल्टीमेट स्पाइडर मंकी फाइनली। ओह माय गॉड गाइस, मजे आ गए। हाय मजे मजे वही मजे मजे। बहुत मज़ा आ रहा है ये। बूम बूम बैम बीम बैम याहू। कहाँ पे है भाई? वो कहाँ पे है? अच्छा वो रहा। आ रहा हूँ भैया, आ रहा हूँ आ रहा हूँ। परेशान नहीं होने का भैया, परेशान नहीं होने का। आ रहा हूँ भैया, आ रहा हूँ। कितना रुपया लेगा? मैंने पता नहीं बोला, बट चलो मज़े ही मज़े हैं, मज़े ही मज़े हैं। फाइनली इतनी मुश्किल चीज़ के बाद इनने कुछ मज़े का दिया यार। मतलब कि वाकई में बहुत ही ज़्यादा हार्ड था, बट कोई बात नहीं। कुछ ऐसे नहीं, सब्र का फल मीठा होता है। या सब्र का फल मीठा होता है। बहुत सब्र किया और फाइनली कुछ मीठा फल मिला। हो गया गाइस, हो गया फाइनली। बहुत मज़ा आ रहा है। और अभी तो रिकॉर्डिंग भी बहुत लंबी हो गई। और ये कुत्ता क्यों भौंक रहा है भाई बैकग्राउंड में? चुप। क्यों भौंक रहा है? अरे भाई चुप कर जाए, वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो मैंने ये क्यों बोला, बट या बोलना चाहिए। चुप नहीं कर रहा था। फाइनली हो गया यार। वो इतना हार्ड था ना, मैं क्या बताऊँ आप लोगों को। मतलब कि उसे करना हो गया। ऐसे ही मैं ट्राई कर रहा था और हो गया। खैर पुरानी बातों को भूल जाते हैं और आगे आगे हम खेलते हैं। हो गए। फिर कुछ और करना होगा। अच्छा उस क्रैंक को दबाना है। आई मीन दबाना है। क्रैंक को दबाता कौन है? अरे भाई, अबे भाई मर गया यार। ये अब मैं मुझसे ये भी नहीं हो रहा। मैं थक चुका हूँ वो कर करके ना, इसीलिए मुझसे ये भी नहीं हो रहा। कोई बात नहीं, होगा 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 सब होगा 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 सब होगा होगा होगा। ये हुआ मतलब यहाँ से ग्रैपल करके जाना है। ओके भाई तू चुप करेगा कि नहीं करेगा? मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। बैकग्राउंड में कुत्ता भौंकी जा रहा है गाइस, पता नहीं क्यों। मुझ पर गुस्सा क्यों? नहीं इतनी प्यारी शक्ल है यार मेरी, मुझ पर गुस्सा क्यों आएगा बेचारे को? अबे भाई आराम से मंगू सर को गुस्सा आ गया। ये बोय दैट्स द मेन थिंग एंड ऐसे हो गया। हो गया। ये क्या है भाई? जाने दो वरना 500 खुल रहा था, उसको क्लिक किया था। 500 तो बहुत बुरा लगता है। वहाँ से कुछ करना होता नहीं है, सब काम कुछ होता नहीं है, तो मैं डिलीट भी नहीं कर सकता मोबाइल से। ओ भाई वो बच गया, मुझे लगा मैं मरूंगा। अच्छा अभी क्या करना है? कर तो दिया था मैंने पहले, दोबारा करवा रहे हैं मुझसे। ओके चलो ये रास्ता खुल गया, अभी सामने चलते हैं। ओके एक सेकेंड, चलो भैया चलो यहीं से कूद जाते हैं सीधा, क्या ज़रूरत नीचे तक जाने की, यहीं सीधा कूदते हैं ना, तो हमें सहूलत मिली हुई है।
यहाँ से कूद सकते हैं Catch a हम। ride on those water कितनी troughs. जाना? अच्छा चलो भाई यहाँ पे सेव करते हैं और आई थिंक गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। मैं आपसे मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड बाय।